हेलो हाय नमस्कार मु वर्षा आपण मानक स्वागत करुच्ची मो चैनल वर्षा ब्लॉग्स को। आज बहुत दिन पर आम कि जगह बुलवाई बाहरी चलतु मो सह ब्लॉग टी को एंजॉय करंतु। आ जो मैंने मो चैनल को नुआ कर आसी प्लीज़ मो चैनल टी को सब्सक्राइब कर दिंतु। यही वीडियो रे मु आपण मानक देखैबी थर्ड एसी रे कौन सब सुविधा रही। मु चेष्टा करी आपण मानक पूरा थर्ड एसी रो इनसाइड व्यू देखैबा पई। आउ मु चेष्टा करी आपण मानक किछिटा साहाय्य हो जाऊ कि आपण माने भी जदि प्रथम थर यात्रा करूछंती थर्ड एसी रे तो आपण माने किपरि करिवे आउ कौन सब सुविधा रही चलतु देखिबा।
आजिर वीडियो एतिकी चलतु देखा नेक्स्ट वीडियो रे। थैंक यू। जय जगन्नाथ।